दोस्तों नमस्कार। आज का वीडियो खांसी की समस्या को लेकर बनाया गया है। खांसी बहुत परेशान करने वाला रोग है। सर्दी हो जाती है तो खांसी होती है, जुकाम हो जाता है तो खांसी होती है। खांसी बहुत सारी बीमारियों के साथ चलती है। श्वास रोग में खांसी, टॉन्सिल वृद्धि में खांसी, चरक संहिता में खांसी को 5 प्रकार का बताया गया है। वैसे कफज, वातज, पित्तज, क्षय और क्षतज। लेकिन एलर्जी से भी खांसी होती है, टॉन्सिल वृद्धि से भी खांसी होती है। कहने का मतलब यह है खांसी कई प्रकार से हो जाती है। खांसी जब कई प्रकार की होती है तो दवा एक प्रकार की नहीं हो सकती। एक बात का और विशेष ध्यान रखिए दोस्तों, जो नए यूट्यूबर हैं, ऐसा नहीं है कि उनके पास कोई बढ़िया नुस्खा नहीं है। जो पुराने यूट्यूबर हैं वो थोड़े पहले आए हैं, ज़्यादातर लोग उनको पसंद करते हैं। लेकिन जो नए यूट्यूबर हैं उनके नुस्खे उनसे ज़्यादा कारगर हो सकते हैं। इसलिए इस बात का ध्यान रखिए, नुस्खे को पूरा समझिए। ये जो मैं औषधि आपको बताऊंगा, इसको बना के रखा जा सकता है। रोज़ाना बनाने वाली दवा से लोग परेशान होते हैं, उसे पसंद नहीं करते। ये दवा बना के घर में रखी जा सकती है, जब आवश्यकता पड़े इसका प्रयोग किया जा सकता है। खांसी को सही करने के लिए उसके मूल कारण को भी सही करना होता है। अगर सर्दी हो रही है तो सर्दी को ठीक करिए। अगर हमें जुकाम हो रहा है तो जुकाम को भी सही करना पड़ेगा। उसके साथ साथ खांसी को भी सही करने के लिए खांसी का नुस्खा लेना पड़ेगा। रोग का मूल कारण जब तक सही नहीं होगा, जब तक बीमारी नहीं जा सकती। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए कौन कौन से पदार्थों की आवश्यकता होगी, कैसे कैसे औषधि बनाई जाएगी, उसको आप मेरे साथ बने रहिए। मैं अभी आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, ये जो औषधि है मेरे पास, ये जो लकड़ी आपको दिखाई दे रही हैं, ये मुरेठी है। पंसारी की दुकान पर बड़ी आराम से मिल जाती है। ये 20 ग्राम मुरेठी लाया हूँ मैं केवल नमूने के लिए। दूसरी जो औषधि है जिसका इसमें प्रयोग होना है, वो ये देखिए दूसरी औषधि है। ये 20 ग्राम है, ये भी 20 ग्राम है। ये काली मिर्च है। दोनों औषधि 20-20 ग्राम ली जा रही हैं। और जो तीसरी सामग्री है वो ये देखिए, ये मिश्री है। मिश्री का प्रयोग किया जाएगा। तीनों को समान भाग लेकर, तीनों सामग्री समान भाग लेकर इनको खरल में डालिए। मैं यहाँ कूट के नहीं दिखाऊंगा, मैं कूट के नहीं दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये कोई ऐसा प्रयोग नहीं है कि इसको हम कर नहीं सकते। तीनों को खरल में डालकर चूरन बना लें, कूट के बारीक। 1/4 चम्मच का प्रयोग कर सकते हैं। और अगर इसको आप गोलियों के रूप में बदलना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी डालें, 2-4 बूंदें जल की, शुद्ध जो जिसको हम इस्तेमाल करते हैं, पीते हैं, उसी जल को डाल करके और इसकी गोलियां बना लें। और गोली बनानी है मटर से थोड़ी बड़ी, 4 रत्ती की एक गोली बनेगी। और गोलियां बना करके इसको मुंह में डाल करके चूस लें। एक गोली सुबह और एक गोली शाम। कई प्रकार की खांसियों को सही करेगी। सर्दी को, जुकाम को भी ये सही करेगी। एंटीबायोटिक दवा अगर लेना चाहते हैं तो इसके साथ ले सकते हैं, नहीं तो पहले इसको ही इस्तेमाल करके देखें। अगर इससे लाभ नहीं मिलता तो एंटीबायोटिक दवा के साथ भी इसको इस्तेमाल करेंगे तो एक ज़बरदस्त लाभ होगा। खांसी सही हो जाएगी, सर्दी दूर हो जाएगी, जुकाम आपका सही हो जाएगा। जिस वजह से परेशानी हो रही है वो परेशानी भी इसके साथ साथ दूर होगी। आज की जानकारी केवल इतनी ही है। अगर जानकारी सही लगी हो तो लाइक ज़रूर करें।